भारत। मेरा नाम है आस्था। आज हम फिर से आपके लिए एक और नई वीडियो लेके आ चुके हैं। आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं? ये हमें जरूर बताना। पिछली वीडियो में बताया था फार्म लाइफ में हम अगली वीडियो में ब्लॉग का ओपन करेंगे, तो वही ब्लॉग का हम लेके आ चुके हैं। और अगर आपने फार्म लाइफ वाली वीडियो नहीं देखी तो आपको वो यहाँ से मिल जाएगी। चलो हम ब्लॉग टाई के साथ खेलते हैं। ये हमारा ब्लॉग टाई। जैसे आप देख सकते हैं इसके अंदर 100 पीसेज हैं। तो चलिए अब इसे हम खोलेंगे। तो पहला तो इसमें से निकलता है कि ये देखने के लिए कि आप क्या क्या बना सकते हो इससे। तो देखिए इसके अंदर कितने सारे ब्लॉक टॉयज हैं। तो चलिए अब हम इनसे कुछ बनाते हैं। तो मैं बना रही हूँ ये ट्रेन। और मैं बनाने वाला हूँ ये प्लेन। गाइस मेरा प्लेन भी बन चुका है। तो गाइस आपको हमारी ट्रेन और हमारा प्लेन कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। हम इन ब्लॉग से और कुछ बनाते हैं, तो पहले हमें इनको निकालना होगा।
गाइस ब्लॉक टॉय अपने आप में ही एक बहुत अच्छी इंडोर एक्टिविटी है। अगर आप कुछ नहीं कर रहे तो आप इनको खेल के एंटरटेन भी हो सकते हैं। तो गाइस अब हम बनाने वाले हैं एक चलता फिरता घर। तो चलिए उसे बनाते हैं। तो गाइस फाइनली मेरा रोबोट बन चुका है। देख सकते हैं आप रोबोट। रोबोट चलो काम करो मेरे घर का। चलो जाओ काम करो मेरे घर का। जाओ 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 ना। तो गाइस हमारा ये चलता फिरता घर बन चुका है। हमने इसके ऊपर एक पंखा भी लगाया है जिससे ये उड़ भी सकता है। तो गाइस चलो एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं। हमने सोचा है इसका हम टायर निकाल दिया। अब हम इसको रोबोट को ऊपर तो लगाएंगे। गाइस ये रोबोट है इस घर का राजा। तो गाइस आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये ब्लॉक टॉयज हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। तो आपको पता है ना हमारे टीवी शो का रूल क्या है। वीडियो देखने के बाद लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना होता है। आपको नाम नहीं पता तो हम आपको नाम भी बता देते हैं। तो हमारे चैनल का नाम है भारत आस्था टीवी शो। बाय।